अगर आप पूरा सस्पेंशन नहीं खोलना चाहते तो सबसे पहले आप ये चेक करें, इस गाड़ी की जेड लिंक कल्टस न्यू मॉडल है, तो जेड लिंक का मसला था, आवाज़ आ रही थी। सस्पेंशन खोलने से पहले आपने सबसे पहले चेक करना है कि आपकी गाड़ी के अंदर जेड लिंक तो नहीं ख़राब। ज़्यादातर जेड लिंक और बॉल जॉइंट ख़राब होते हैं और बाकी चीज़ें बहुत कम ख़राब होती हैं। तो सबसे पहले ये चीज़ें आपने लाजमी चेक करनी है। ये इस तरह फ्री नहीं होना चाहिए, ये इस तरह टाइट होना चाहिए कि आशिफ ऑटो केयर EF इलेक्शन एंड कार इसी उचना वाला रोड चुना चौक हाफिज़ाबाद।